बहुत गहरी है, 3 फुट के घुटनों तक आ रही है। मैं एक बार फिसल भी गया और ये खून आ गया यहाँ से। काफ़ी डीप तो नहीं कटा है पर हाँ, कह सकते हैं कि आप लोगों को देख के ही पता लग रहा होगा कि चढ़ने में कितनी ज़्यादा मुशक्क़त लग रही थी। वो इसलिए क्योंकि जैसा कि मैंने आपको फिर से पहले काफ़ी बार बता दिया कि हमारे पास इक्विपमेंट्स नहीं थे। इसलिए हो क्या रहा था कि जैसे-जैसे हम ऊपर चढ़ रहे थे, स्टिक्स भी हमारी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं थी। बर्फ़ में जैसे ही गाड़ते थे, ये बाहर निकल आती थी। इस करके हमें बहुत कदम फूँक-फूँक के चलना पड़ रहा था और हम बहुत ज़्यादा थक चुके थे। पार्टनर कहाँ है? मेरा पार्टनर कहाँ है? पार्टनर चला गया।